गाइस, गुड आफ्टरनून। दिस इज़ कमलेश यार, वेलकम बैक टू द चैनल। तो एक्चुअली आज मैं कहीं घूमने नहीं हूँ। मेरी गाड़ी का एक्चुअली जो है एक्सल ख़राब हो गया था, तो मैं अपना एक्सल को रिपेयर, गाड़ी के मेरा जो फोर व्हीलर है उसका एक्सल ख़राब हो गया था, तो उसका एक्सल रिपेयर करने के लिए आया था। जैसे आप मेरे पीछे देख सकते हो, ये दुकान है, दुकान का नाम है फारूक भाई एक्सल रिपेयर। एंड ये फारूक भाई की दुकान है। इस दुकान के ऊपर आपको एक्सल रिलेटेड और स्टीयरिंग रैक रिलेटेड सारे काम हो जाते हैं। तो मैं आपको वीडियो में फारूक भाई से मिलवाता हूँ, उनके जो भी काम है वो कराता हूँ, उनकी दुकान की सारी डिटेल देता हूँ और उनके फ़ोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर जो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड फारूक भाई से मैंने जब बात की तो उन्होंने कहा कि कंपेयर टू द मार्केट आपको यहाँ पर जो भी है काम सस्ता हो जाएगा और वो गारंटी के साथ में काम देंगे कि एक्सल में कुछ भी हो जाए तो 1 साल की गारंटी देंगे कि वो पूरा काम अच्छे से कर देंगे। So let's go guys and explore the shop of the Farooq bhai and see how they are doing that. अपने यहाँ क्या क्या काम हो जाता है बता दो आप। एक्सल नीचे होता है और स्टेयरिंग रैक करते हैं। एक मिनट इसको रख के फिर बता दो। एक्सल और स्टेयरिंग रैक स्पेसिफिक अपने एक्सल काम है। अच्छा, एक्स कोई सारी गाड़ियों के एक्सल और स्टीयरिंग रैक का सारा काम अपने पास हो जाता है। ओके, और रेट वगैरह? वही ना रेट। हाँ, अभी जैसे एक्सल का कोई है अपने पास में आता है तो अपन उसको कितने में कर देंगे? सब गाड़ी का अलग है। सब गाड़ी का अलग अलग है। कंपेयर टू मार्केट कम ही रहेगा। कम ही जाएगा। पूरे मार्केट में कहीं से भी प्राइस पूछ के आ जाओ, वहाँ से आपको 150 कम ही मिलेगा। और काम भी अच्छा मिलेगा। काम भी अच्छा मिलेगा, स्ट्रॉन्ग गारंटी भी मिलेगा। गारंटी भी मिलेगा। जो कंडीशन में 6 महीना चलने का साल भर तक चलेंगे। साल भर की गारंटी दे देंगे अपन। चलने का साल 2 साल चलेंगे। अच्छा, चाहे आपका बनाया हाँ, ये साल भर दिएगा नहीं, इस तरह का काम हुआ है। अभी मतलब कोई भी काम के साल भर की गारंटी दे देते हैं कि भाई साल भर में कोई नहीं होगा कुछ भी। कस्टमर जिस तरह बोले वैसे करके देते हैं हम। ओके, काम भी ऐसे देते हैं।